ये जो आप पीछे देख रहे हो ये सिर्फ धुआं नहीं है, ये दिल्ली की हवा है। आज हम ग्राउंड लेवल पे जाकर समझेंगे कि पोल्यूशन का रियल इम्पैक्ट क्या है। गाड़ियों का स्मोक, कंस्ट्रक्शन की डस्ट और इंडस्ट्रियल एमिशंस ये सब मिलकर दिल्ली को दुनिया के मोस्ट पोल्यूटेड सिटीज में ला देते हैं। इस पोल्यूशन का सबसे ज्यादा असर होता है बच्चों और एल्डरली लोगों पर, सांस लेने में एलर्जीज और लॉन्ग टर्म इश्यूज। पोल्यूशन सिर्फ गवर्नमेंट का इशू नहीं है, ये हम सबकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। अगर आप चाहते हो क्लीन एयर और बेटर फ्यूचर तो अवेयरनेस स्प्रेड करो, वीडियो को शेयर करो और चैनल को फॉलो करो। थैंक यू।